हेलो दोस्तों, अगर किसी को कफ़ वाली खांसी हो रही है, कफ़ निकल रहा है, तो आस्कोरिल एलएस ये सिरप जो है ये सबसे अच्छा सिरप है, सबसे बेस्ट है। और उसके बाद अगर कोई सिरप है तो वो है मैकबेरी सिरप। ये भी बहुत अच्छा सिरप है। ये सूखा खांसी और कफ़ खांसी दोनों के लिए काम आता है ये। और ये भी बहुत अच्छा सिरप है, ये भी ब्रांडेड सिरप है। उसके बाद आता है एक और कंपनी है, उसका नाम है इन्वेजन कंपनी क्लिनिकॉफ एलएस सिरप। ये भी बहुत अच्छी सिरप है। ये आपको सूखा खांसी के लिए और किसी किसी को अगर अस्थमा भी है उसके लिए भी अच्छा काम आता है और आपका कफ़ बहुत निकाल लेता है और ये अच्छा रिजल्ट है इसका भी।